यार खून निकला है, ये चेक कर निकला है। ओए कपड़ा ले आ यार। मैनू चक्को मर गई। आजा आजा, बड़ी हैवी स्नो हुई बड़ी आज तो। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अ न्यू व्लॉग। अब तो बस वाइब ही वाइब है, हर पासे हाइप ही हाइप है। मैन डोंट वेट फॉर नन, फर्क नहीं पड़ता तू आए। तो भैया आज सीन बड़े हैवी होने वाले हैं क्योंकि आज हमारा एग्ज़ाम भी है और रात को स्नो स्टॉर्म वाला सीन था। और अभी आप लोग ये देख सकते हैं कि इस साइड पे ये बड़ा हैवी सीन है बर्फ़ का, और ये बीच में से थोड़ा थोड़ा ये रास्ता बना हुआ है और साइडों पे बड़ी हैवी किस्म की स्नो है। तो भैया अभी फ़िलहाल हमारा है नेक्स्ट एग्ज़ाम आज, मतलब कि सेकंड एग्ज़ाम है और हम हो चुके हैं आलमोस्ट लेट। 11 बजे एग्ज़ाम था और तकरीबन 11:30 हो चुके हैं। हैवी स्नो है तो इस वक्त हमें लेट भी हो रही है, तो इसलिए हम लोगों ने करवाई है यांडेक्स। ये रही अपनी यांडेक्स टैक्सी, तो इसमें चलते हैं। ये ट्रॉलर फंस गया। आज फिर हैवी रश देखने को मिलेगा। ये किसका हेयर बैंड आ गया? पाकिस्तान का फ्यूचर खामोश हो गया है। एग्जाम होने लगा ना इसलिए। माना कि मुश्किल है सफर पर सुन ओ मुसाफिर, हो कहीं अगर तू रुका तो मंजिल आएगी ना फिर। कदम कदम मिलाए जा, गगन गगन झुकाए। पहला एग्ज़ाम ऑलमोस्ट नहीं हुआ, अब सेकंड एग्ज़ाम के लिए चल रहे हैं। ये वाहिद सीन है कि MBBS का एक दिन में 2 एग्ज़ाम हो रहे हैं भाई। यार फिलहाल बहुत हार्ड सीन है। एक एक स्टूडेंट पे तकरीबन आधा घंटा लग रहा है, वाइवा चल रहा है, रिटर्न अलग हो रहा है। बहुत हार्ड सीन है एग्ज़ाम का भाई। देख सकते हो जनता के इस दफ़ा जो है ना फेस बड़े उतरे हुए हैं। पास नहीं हो पास हो गया हमारा, और ये लग रहा है हमारे नंबर प्रोफेशनल डिजीज। 20 और 50 हम देगा, 50 नहीं देना। इधर ये चंदा इकट्ठा कर रहे हो? तू जब अगले को मांगना है यार अजीब बंदा क्यों हो, समझ चाचू स्वाद आया? तब मेरे अंदर चली गई बर्फ। चाचू स्वाद आया? किसने किसके मारी थी? मामू मेरे कांचो काट। ओके मेरे कांचो कटी। और नहीं गई यार, थोड़ी सी है वो। और मारो शैतान शैतान। ओए बस करो यार। अभी ना शुरू करो, अभी बंद करो। मुंह पे नहीं मारना, मुंह पे नहीं मारना, सर पे मार दे। ओए चाचू चाचू रोना। ओए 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 अभी दिला दी आई। तेरी मदद ना वो देख ले आओ ले आओ ले आओ।
फुल सुन हो चुके हैं। हाँ अली दिखाओ। वाह होए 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 मैं पागल है। मैं स्नोमैन लग रहा हूँ। बड़ी ठंड लगने लगी यार। एक एक दफ़ा सबको बर्फ बच चुकी है, ये सांस रह गया, सब पकड़ने का प्रोग्राम बनाते हैं। यार को बड़ी हैवी किस्म की स्नो हुई है और ये देखो ये मेरे पूरा पाँव इसके अंदर धंस गया, इतना हैवी स्नो स्टॉर्म था रात को। और तकरीबन 1 फीट स्नो हुई है। ये मैं कोई शक नहीं यार, मुझे चोट ये लगी, देखिए मुझे गिराया था किसी ने बड़ा हैवी करके। नहीं खराब नहीं, और ये देखो पूरा पाँव चला जाता है अंदर। वो देखो इतनी ज्यादा स्नो है, क्यों खराब कर रहे हो ले, इतनी ज्यादा स्नो है, दोबारा फिर होनी है कल परसों तक। नीचे भी अभी स्नो है। हाँ हाँ पहले वाली भी पड़ी। बड़ा चिल सीन हो गया आज जो था हमारा एग्जाम वगैरह वाला सीन था। 2 एग्जाम थे हमारे, दोनों क्लियर किए। बड़ा सीन मजे का बना, और जो सबसे ज्यादा मजा बना है ना वो अभी वाला बना, ये जो स्नो से खेलने वाला मजा। आए हाय हाय हाय, इसका जो मजा है ना यार, ये अनफॉरगेटेबल मजा है। ओ भाई इनू ढाता, ओ भाई नू सेट था, ओ भाई नू सेट था भाई, सॉरी यार। ओ भाई नू सेट था यार, ओ पता गाला कट दो बाद च। अरे हो गए थे खिलाड़ी, बड़ी मुश्किल से पकड़ा गया। कितनी महंगी नहीं हो रहा। ओए दद्दू को मारो, साथ साथ हाथ लगे, हाथ दद्दू को भी मारो। अच्छा बस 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 यार। ओ यार खून निकला है यार, खून हो गया बच्चा यार, खून निकला है। ये चेक कर निकला है। ओए कपड़ा ले आ यार, कोई कपड़ा ले आ। ओ कपड़ा, चाचू एम्बुलेंस। बात जा यार, मारे में ना मारी खड़ा हो। शाम का मोबाइल गिर गया बर्फ़ में, एक हमने भाई को बर्फ़ में गिरा दिया, हम खुद भी गिरे। बड़ा मज़ा आया क्योंकि तकरीबन 1.5 फुट तक है बर्फ। टेंशन खत्म हो गई। बदर कितनी 1-1.5 फीट तक तो है, तकरीबन 1.5 फीट तक जो है बर्फ स्नोफॉल हुई है। ये रात को बड़ी हैवी स्नो हुई है। की बात है, ठंड नहीं है इतनी अभी। हाँ ये चीज़ है यार, सर्दी नहीं है और स्नो बहुत हैवी करके है। तकरीबन 1.5 फीट तक स्नो है। रात को मैं तकरीबन कुछ 4-5 बजे का टाइम था, बाहर निकला हूँ, उस वक्त हैवी स्नो थी। और जब सुबह निकले हैं हाँ रात को ऑलमोस्ट 1 फीट तक थी, और बाद में अभी ये अब 1.5 फीट तक वाला सीन है। और अभी भी ये और नीचे प्रेस हो गई है, ठीक है ना, 1-2 दिन तक और होगी स्नो। बस अब मैनू चक्को बहुत दर्द लगी है ना। भैया ये है हमारी कम्युनिटी जहाँ हम लोग रह रहे हैं। ये इन्होंने एक स्नोमैन बनाया इधर, और यहाँ पे अगेन एक और स्नोमैन बन रहा है, वो बच्चा बना के लेके। तो भैया असल में ना यहाँ पे काफ़ी अरसे बाद इतनी ज़्यादा स्नो हुई है, यहाँ के लोग भी बड़े खुश हुए कि इतनी अरसे बाद इतनी ज़्यादा स्नो हुई है। ओके तो भैया आज का व्लॉग आप लोगों ने देख लिया। मेरे पीछे आप लोग ये एक VIP किस्म का स्नोमैन देख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। शेयर लाइक सब्सक्राइब सब कुछ मस्ट है। मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।